Hello student, good morning. Will we read sound of A? Make new words. साउंड ऑफ ए के वर्ड बनाओ. अब किसके वर्ड बनाने हैं हमें? ए टी. ए टी. ए टी के कौन कौन से वर्ड होते हैं? एच ए टी. एच ए टी हैट. बी ए टी बैट. एम ए टी मैट. हैट बैट मैट. ओके. नाउ ए एन. एन. एम ए एन मैन. वी ए एन वैन. सी ए एन कैन. मैन वैन कैन. ओके. नाउ ए जी. ए जी. बी ए जी. बी ए जी बैग. आर ए जी रैग. डब्ल्यू ए जी वैग. बैग रैग वैग. ओके. क्लियर. ए पी. ए पी. सी ए पी कैप. एम ए पी मैप. टी ए पी टैप. कैप मैप टैप. ओके. ए डबल एल ऑल. बी ए डबल एल बॉल. टी ए डबल एल टॉल. डब्ल्यू ए डबल एल वॉल. बॉल टॉल वॉल. ओके.